हलो प्रेंट्स आज हम बनाएंगे खट्टा मिटा चेवड़ा और वो भी ओर्ट्स का एकदम हैल दी तो यह सबसे पहले मैंने एक कप ओर्ट्स लिये हैं हम इसे अब रोश्ट कर लेंगे तो मैंने गेस को लोफ लेंपे ही रखा है हमें सारी चीजे लोफ लेंपे ही हमें रो से लेंगे और इसे हातों से इस तरह करश करेंगे तो टूट रहा है अपना ओर्ट्स अच्छे से सिख चुका है यह मैंने एक पोहा लिया है और पोहा एकदम पतला वाला और बड़ा वाला है तो यह देखिए हम इसे भी इसी तरह रोश्ट कर लेंगे तो यह पोहा भी अपना अच्छे से रोश्ट हो चुका है तो इसे भी हम इसे भी हम चेक कर लेंगे तो हाथ से लेके इस तरह करश कर लेंगे इसे तरह हमें सारी चीजे जितने भी हम रोष्ट कर रहे हैं उसे हाथों से करश करके देख लेंगे यह मैंने एक अप मखाना लिया है इसे भी हम रोष्ट कर लेंगे तो यह भी अच्छे से रोष्ट हो चुका है यह देखे अच्छे से रोष्ट हो चुका है इसे थोड़ा सा हाथ में लेके थोड़ा सा इसे ये देखे तो उड़के देखा तो एकदम तूड़ गया अब मैंने एक चम्मज इसमें घी लिया है और इसी के साथ मैंने बदाम ली है किसमिस ली है नारेल लिये हैं मैंने तो यह ड्राइफ रूट्स डालें आपको जो पसंद है आप इसमें डाल सकते हैं तो अब हम इसे भी हम रोष्ट कर लेंगे इस तरह यह देखिए अपने अच्छे से ड्राइफ रोष्ट हो रहे हैं यह मैंने करी लिफ्स ली है करी लिफ से आएगा तो इस तरह हम इसे रोस्ट कर लेंगे ये देखिए सारी चीज़ अपनी रोश्ट हो चुकी है अब मेंने इस खड़ाई के अंदर तेल ढाल दिया है अब हम इसे में सबसे पहले हल्दी पाउडरि स्वाद आनुसानramak मसाला, अमचूर पाउडर और ये लाल मिट्च पाउडर अब सारी चीज़े हम तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये जो अपन ने रोष्ट करके रखी थी वो सारी चीज़े अब इसका कड़ाई में डाल देंगे और इसे हम चला लेंगे जिसे सारा मसाला अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए सजमानी फ्रेंड्स ये अपना खटा मेटा चीवड़ा बहुत टेश्टी बना है अब मैं इसमें उपर से दो चम्मच पीसी विचीनी डाल रहे हूँ जिससे इसका स्वाद दो गुना और बढ़ जाएगा ये देखिए और हेल्दी और टेश्टी इतना अच्छा बना एक वार आप घर पे जरू ट्राए करना ओर्स का चीवड़ा बहुत अच्छा और बहुत टेश्टी बना है ये देख सकते आप कितना अच्छा लै तो अब मैं आपको इसे सर्व करके बताती हूँ ये देखिए मैंने इसे प्लेट में डालके बता रही हूँ आप देख सकते हैं कितना अच्छा अपना खटा मीटा ओर्स का चीवड़ा बना है तो आप एक वार घर पे जरू ट्राए करें और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेर और कमेंट देना ना भूलें थैंक यू